दोस्तों रिसेंटली मध्य प्रदेश के अंदर कफ सिरप पीने की वजह से कुछ बच्चों की मौत हो गई। इसके पीछे क्या रीज़न है चलिए जानते हैं। देखिए कफ सिरप के अंदर मेनली 4 इंग्रेडिएंट होते हैं। ड्रग होती है, सॉल्वेंट, प्रिजर्वेटिव एंड स्वीटनर। जो सॉल्वेंट होता है जनरली होता है ग्लिसरीन। अब कभी कभी मैन्युफैक्चरर क्या करता है, इंडस्ट्रियल ग्रेड का ग्लिसरीन यूज़ करता है रेदर देन फार्मास्यूटिकल ग्रेड। अब ये कंटेमिनेटेड होता है, या फिर वो चीपर वर्जन ले ले कि ग्लिसरीन की रिप्लेसमेंट के ऊपर वो डाई इथाइलिन ग्लाइकोल यूज़ करता है। अगर ये थोड़ी सी अमाउंट में भी हो तो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है। उनकी बॉडी के अंदर ये टॉक्सिक मल्टीपल ऑर्गन फेल कर देता है, जिसकी वजह से डेथ हो जाती है। तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपके एग्जाम में काम आ सकती है। ऐसे ही पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। थैंक यू।